वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूं साकिबुल इस्लाम और मैं हूं सारा जमान। क्या अमरीकी वजीर खारजा शिमाली कोरिया पर अपना वक्त जाया कर रहे हैं? अमरीकी सदर का तो यही कहना है, लेकिन शिमाली कोरिया के जौहरी अजायम रोकने का और क्या रास्ता है, इस पर हम बात करेंगे आज के शो में। प्रोग्राम में और भी बहुत कुछ शामिल है, शुरू करते हैं View 360। अमेरिका में मास शूटिंग का एक और वाकया, ताज़ा तरीन अपडेट्स। It was crazy. I've never seen anything like that in my life. नौजवानों को इंतहा पसंदी से दूर कैसे रखा जाए, और वनी के हाथों अपना बचपन खो देने वाली फतेह खातून आज कैसे उम्मीद की किरण बन गई है। मैं दिलों में जिंदा रहना चाहती हूँ, मेरी एक आजिज़ाना अपील है अपने तमाम बच्चों के। शुरू करेंगे अमरीकी रियासत नवाडा के शहर लास वेगस में होने वाली मैस शूटिंग से, जिसे अमरीकी तारीख में बड़े पैमाने पर होने वाली बदतरीन शूटिंग करार दिया जा रहा है। अब तक मिलने वाली इत्तला के मुताबिक कम से कम 50 अफराद हलाक और 200 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। पुलिस के मुताबिक हमला आवर ने लास वेगस की मशहूर और मसरूफ इलाके द स्ट्रिप पर वाक एक होटल की 32वीं मंजिल से सड़क पार होने वाले कॉन्सर्ट पर के लिए जो लोग जमा हुए थे उन पर अचानक फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस हमलावर को हलाक कर चुकी है, जिसकी शनाख्त 64 साल स्टीवन पैडक के तौर पर की गई है। पुलिस का कहना है कि हमला आवर लास वेगस का ही रिहायशी था और उसके बैकग्राउंड और फायरिंग की वजह जानने के लिए तफ्तीश इस वक्त जारी है। हमारे साथ ही रॉनी डंकन इस वक्त लास वेगस से हमारे साथ मौजूद हैं, जो वहाँ वेकेशन के लिए छुट्टियाँ मनाने के लिए गए थे और ये वाकया हो गया। रॉनी, यू आर देयर ऑन अ वेकेशन, हैपेंड, व्हाट डिड यू सी? I can tell you this much. I had just come back from eating dinner and I came back to my hotel room and it was total chaos. There were people all over the place. They were crying. They were emotionally upset because of the shooting. When you consider 50 people being shot, more than 200 being injured, is the largest catastrophe ever in the history of American murders. When you talk about an attack on America being done here in Las Vegas. So Ronnie bata rahe hain ki unhone wahan par logon ko rote hue dekha, log bahut pareshan the kyunki amreeki tareekh ki ye badtareen shooting hui hai, to jis waqt ye waqia hua logon ka radd amal bahut hi pareshan kun tha. Ronnie, the authorities have killed the suspect and more information is coming out about him. What are they now looking for? What are the authorities doing? They're still looking for the motive. They want to know something about the background of the individual. Of course, he was with one individual, a female, who has been identified at this particular time. Police want to make sure that they find out as much as they want to know. Now, they've got to be good to this person because of the simple fact they need information. They want to know why, what was the motive. This was a 60-plus-year-old man who committed this tragic series of deaths. So, is waqt police wajah sabse badi jo cheez police janna chah rahi hai is waqt wo yahi hai ki wajah kya thi, ek शख्स जो 64 साल का है उसने क्यों बंदूक उठाई और इस तरह लोगों के ऊपर फायरिंग शुरू कर दी। और दूसरी जो डेवलपमेंट है वो ये है कि खातून को जो उसकी साथी बताई जा रही है पुलिस ने गिरफ्तार किया, लेकिन अभी ये भी पता करना है कि क्या वो उस वक्त होटल में उसके साथ इसी वाकये के लिए मौजूद थी या किसी और वजह से उनकी मुलाकात हुई। द स्ट्रिप एज वी नो इज अ वेरी लाइवली एरिया, इट्स अ टूरिस्ट हॉटस्पॉट ऑफ लास वेगस। व्हाट इज द एटमॉस्फेयर देयर लाइक राइट नाउ? दे से अ पिक्चर सेज अ थाउजेंड वर्ड्स। वी आर राइट नाउ नॉर्थ Las Vegas Boulevard in Harmon. Normally, even at 5 o'clock in the morning, this part of Las Vegas is really lit up. And if you can look behind me, it is the Mandalay Bay. Behind me, you will see some flashing lights. No, they're not the fluorescent lights that are coming from the casinos and hotels. Those are still police cars, still part of this investigation that is ongoing. So this city has come down. I can tell you, when I left my hotel room, there were people in the lobby just wanting to get home. When I got into the hotel last night, there was a young lady, and I didn't at the time know exactly what had transpired, Sarah, but she was crying. She said, I simply just want to go home. A lot of people here, total chaos, but they're safe right now, at least. That's what is happening in Las Vegas. So Ronnie ने हमें बताया कि वो इलाका जो हर वक्त टूरिस्ट से भरा रहता है और जहाँ पे हर वक्त रोशनियाँ रहती हैं, वो इस वक्त सुनसान पड़ा है। रोशनियाँ हैं तो, लेकिन होटल्स की नहीं, पुलिस की गाड़ियों की हैं, और लोगों की कोशिश यह है कि वो इस इलाके से निकल सकें। लोग अफसरदा हैं, परेशान हैं, लेकिन बहरहाल इस वक्त महफूज ज़रूर हैं क्योंकि हर तरफ पुलिस है और तहकीकात का सिलसिला जारी है। रॉनी, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस अपडेट एंड स्टे सेफ। थैंक यू सर, टेक केयर। और पाकिस्तान की बड़ी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा अपने एक अहम दौरे पर अफगानिस्तान पहुंचे और उन्होंने अफगान सदर अशरफ गनी से मुलाकात की। अमेरिका की नई अफगान पॉलिसी में भारत के अहम किरदार की तजवीज़ पर पाकिस्तान में शदीद तहफ़ुज़ात पाए जाते हैं, तो अफगान क़यादत पाकिस्तान और भारत से अपने ताल्लुकात में तवाज़ुन पैदा करने के लिए क्या इक़दामात कर रही है, इस बारे में तफ़सीलात जानते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका के काबुल में नुमाइंदे मुमताज़ बाहिर से। मुमताज़, इस मुलाकात में अफगान अमन के लिए पाक अफगान तआवुन से मुतल्लिक क्या कोई अहम पेशरफ्त हुई?
जी, जैसे आपने कहा जनरल कमर जावेद बाजवा काबुल आया और यहाँ अफगान सदर मोहम्मद अशरफ गनी के साथ मुलाकात किया उसने, तो दोनों जानिब बड़े खुशबीन थे कि इस दोनों मुल्क की हुकूमतें पास्ट को ना देखे और फ्यूचर के लिए सोचे, और दोनों मुल्कों के बीच ये जो ताल्लुकात है उसको आगे बढ़ाए, और बेसिकली सिक्योरिटी के मामले में जहाँ बहुत अफगानिस्तान पाकिस्तान को ब्लेम करते, अफगान हुकूमत ने खुशबिनी दिखाया है कि पाकिस्तान इस बार अच्छे अमल करेगी। तो अच्छा ये बताइए बाहर कि अभी जैसे बहुत जी, मैं ये कह रहा हूँ कि अभी सदर ट्रंप की जो पॉलिसी में भारत को एक अहम किरदार अदा करने के लिए कहा गया, अफगानिस्तान का एक वफद तजारती वफद भारत भी गया, तो अफगान हुकूमत इस वक्त पाकिस्तान और भारत के साथ अपने ताल्लुकात को बैलेंस करने के बारे में क्या इकदाम कर रही है, कैसे वो इन ताल्लुकात में तवाजुन पैदा कर सकती है? जैसे सीओ अब्दुल्ला इंडिया गया है, वहाँ एक इक्तसादी इशू के रिलेटेड इशू है, वो गया है इंडिया, तो अफगान हुकूमत इस तरह रिलेशनशिप पाकिस्तान के साथ भी चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ वो अपने इक्तसादी रिलेशन बढ़ा दे, और ये जो मुनाफे लोग या हुकूमतें इनसिक्योरिटी में अपने मुनाफे ढूंढते, अफगान हुकूमत ताकीद करते हैं कि ऐसे अगर इक्तसादी रिलेशनशिप से हमें जो मुनाफा मिलता है तो किसी दूसरे जगह में नहीं मिलता है। बिल्कुल, तो आप जैसे भारत के साथ कोई इक्तसादी ताल्लुकात बढ़े हैं, इस तरह पाकिस्तान के साथ भी बढ़े, तो मैं ये सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की हुकूमतें एक दूसरे पर इल्ज़ाम आयद करते रही हैं, दोनों तरफ से इसकी तरतीब भी होती रही है, तो अफगान अवाम और मीडिया खित्ते के किस मुल्क को ज़्यादा बाएतमाद पार्टनर समझता है? अभी तक भी आम सोच जो है ना वो इंडिया की तरफ बहुत है, और इंडिया ने यहाँ बहुत इन्वेस्टमेंट किया है, कई जगहों पे डैम बनाया है उसने, और इसी तरह वो जो अफगान लोग जो चाहते जो मांग है और डिमांड है अफगान लोगों का, उसने वहाँ पर बहुत इन्वेस्टमेंट किया है और तवज्जो किया है। अगर पाकिस्तान भी इसी तरह जो अफगान लोग चाहते हैं वो वहाँ वो इन्वेस्टमेंट करे और तवज्जो दे, तो आम सोच अफगान लोगों का बैलेंस होगा दोनों मुल्कों के बारे में। जी मुमताज, जैसे कि आपने कहा कि भारत अगर सरमायाकारी कर रहा है अफगानिस्तान में तो पाकिस्तान को भी चाहिए, अगरचे पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं इन्होंने तावुन की पेशकश की है, लेकिन आपका ये कहना है कि अवाम और मीडिया ये कहता है कि अगर पाकिस्तान सरमायाकारी करे तो ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होंगे। थैंक यू मुमताज फॉर योर टाइम। पाक अफगान खत्ता हो या दुनिया का कोई और मुल्क, जब दहशतगर्दी या पुरतशद्दुद वाक़यात की रिपोर्ट सामने आती हैं तो अक्सर ही उनमें नौजवान मुलव्वस पाए जाते हैं, इसलिए माहिरीन के नज़दीक नौजवान ही पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ एक क़ुव्वत भी बन सकते हैं। माहिरीन की नज़र में अमन के लिए नौजवान किस तरह मौसर किरदार अदा कर सकते हैं, बता रही हैं नीलोफर मुगल। माहिरीन के मुताबिक दहशतगर्दी की जंग में अमेरिका के शराकत दार मुल्क पाकिस्तान और अफगानिस्तान में नौजवान दहशतगर्द ग्रुपों के निशाने पर हैं। उनका टारगेट पढ़े लिखे नौजवान हैं जिनकी ब्रेन वॉशिंग हो रही है, वो तालिबान और दाइश जैसे ग्रुपों में भर्ती हो रहे हैं। महकमे खारजा की जानिब से आलमी सतह पर नौजवानों के मसाइल के खसूसी मुशीर एंडी रेबन्स कहते हैं कि इस खत्ते की सूरत हाल चैलेंज से भरपूर है। हम वहाँ पर बहुत से नौजवान लीडरों के साथ काम कर रहे हैं, उनमें नौजवान खवातीन और मर्द सरगर्म कारकुन और अमनकार शामिल हैं, जो हर किस्म की इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ उन नौजवानों को मुतहर्रिक करने के लिए काम कर रहे हैं, और अफगानिस्तान और पाकिस्तान में नौजवानों को एक मुस्बत मुतबादल फराहम कर रहे हैं। दुनिया भर में इंतहा पसंदी दहशतगर्दी और तशद्दुद और कशीदगी की वजह से अब तक लाखों लोग हलाक और रिकॉर्ड तादाद में दुनिया की आबादी बेघर हो चुकी है। इन सब मसाइल की वजह से हर जगह सबसे ज्यादा नौजवान अफराद ही मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन फिर भी इन्हें कयाम अमन की कोशिशों में कम ही शामिल किया जाता है। माहिरीन का कहना है कि इसकी ज्यादातर वजह एतमाद की कमी है।
young people are actually at the same time playing. नौजवान अफराद अपनी कम्युनिटीज में मुस्बत तब्दीली और अमन के लिए बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं. अगरचे वो अपने मुआशरे में बहुत से मसाइल, नाइंसाफी और ज्यादतियों का सामना करते हैं, वो मुल्क में अमन और सिक्योरिटी लाने का एक बेहतर इंतखाब है. वाशिंगटन डीसी में कायम एक थिंक टैंक यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक दुनिया में सबसे ज्यादा पुरतशद्दुद कशीदगी उन मुल्कों में पाई जाती है जहां सबसे ज्यादा नौजवान आबादी है. इनमें अफगानिस्तान, इराक, शाम, नाइजीरिया और कई दीगर मुल्क शामिल हैं. इमराना बूबा नाइजीरिया में नौजवानों के लिए एक फलाही इदारा चलाते हैं. वो कहते हैं कि उनके मुल्क में ज्यादा से ज्यादा नौजवान बेरोजगारी की वजह से अस्करी तंजीमों का हिस्सा बन रहे हैं. आपको ऐसे हजारों नौजवान मिल सकते हैं जिनके पास तालीम तो है लेकिन उनके पास रोजगार नहीं. वो हुकूमत से नाराज हैं. इनमें मजहब के हवाले से अदम बर्दाश्त है. हम तालीम और तरबियत के जरिए उन्हें बिजनेस के हुनर सिखाकर खुद मुख्तार बनाने की कोशिश करते हैं. जिन्हें गुज़िश्ता 10 बरसों से मशरिक वस्ता और शिमाली कोरिया के मुल्कों में मुसलमान नौजवानों के मसाइल पर काम कर रही हैं. मैं देख रही हूँ कि मजहब एक अहम अंसर है, लिहाजा हमें कशीदा इलाकों में नौजवानों और मजहबी रहनुमाओं के दरमियान राब्ता बढ़ाना होगा ताकि वहाँ कम्युनिटी की सतह पर रुझानात और रवैयों में तब्दीली लाई जा सके. तजियाकारों का ये भी कहना है कि दुनिया भर की सूरत हाल पर अगर नजर डाली जाए तो इस वक्त पनाहगुजीनों में भी एक बड़ी तादाद नौजवानों की है. इसलिए किसी भी मुल्क में पनाहगुजी नौजवानों को बोझ न समझा जाए और उन्हें मौके फराहम किए जाएं. नीलोफर मुगल, उर्दू VOA, वाशिंगटन. और हमारा हफ्तावार सेगमेंट मेड इन पाकिस्तान कुछ ही देर में, जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाएंगे ऐसी खातून से जो खुद बनी जैसी रस्म का शिकार होने के बावजूद आज दूसरों की जिंदगी आसान बना रही है. और ताज़ा तरीन खबरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट urdu voa.com पर, जहां लास वेगस में होने वाली शूटिंग्स की ताज़ा तरीन अपडेट्स के अलावा दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरें भी मौजूद हैं. और शिमाली कोरिया के मामले पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप क्या करने का सोच रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में. लेकिन पहले देखते हैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से कुछ अहम खबरों की झलकियाँ वर्ल्ड व्यू में. मैक्सिको में 19 सितंबर को आने वाले तबाहकुन जलजले में हलाक होने वालों की तादाद 361 हो गई है. 220 हलाकतें मेक्सिको शहर में हुई. दो हफ्ते पहले आने वाले जलजले के बाद से हलाकतों में बतदरीज इजाफा हो रहा है. हुकाम के मुताबिक कई अफराद अभी तक लापता हैं. कनाडा में पुलिस ने एक सोमाली शख्स को गिरफ्तार कर लिया है जिसने कल एडमिंटन के इलाके में एक पुलिस ऑफिसर को गाड़ी से टक्कर मारने के बाद उस पर छुरे से कई वार किए थे. पुलिस के मुताबिक मुल्जिम कनाडा में पनाह का दरख्वास्त गुजार और इंतहा पसंद नजरियात की वजह से पुलिस की नजर में था. स्पेन से आजादी के खहा इलाके कैटालोनिया की हुकूमत के मुताबिक इतवार के रोज आजादी के सवाल पर कराए जाने वाले रेफरेंडम में 90% कैटालन आवाम ने आजादी के हक में वोट डाला है. कैटालोनिया के सदर ने कहा है कि इस रेफरेंडम से कैटालोनिया ने आजाद होने का हक हासिल कर लिया है. दूसरी जानिब स्पेन के वजीर आजम ने रेफरेंडम को गैर कानूनी करार दिया है. नोबेल अवार्ड के लिए फिजियोलॉजी या तिब की कमेटी ने सन 2017 का मेडिसिन का नोबेल प्राइज 3 अमरीकी साइंसदानों को देने का फैसला किया है. ये अवार्ड इंसानी जिस्म के अंदर सर्केडियन रिदम नामी बायोलॉजिकल क्लॉक्स के मोलेकुलर मैकेनिज्म पर इन तीनों साइंटिस्ट के काम पर दिया गया है. इस वीकेंड पर अमरीकी वजीर खारजा रेक्स टिलरसन चीन के दौरे पर थे, जहां उन्होंने शुमाली कोरिया की बढ़ती हुई जारहियत को रोकने के लिए चीन की क्यादत से बातचीत की. लेकिन अमरीका के सफीर आला अभी चीन से रवाना ही हुए थे कि सदर ट्रंप ने कुछ ट्वीट्स की ट्विटर पे, और इसमें लिखा कि मैंने हमारे बहुत उम्दा वजीर खारजा से कहा है कि वो लिटिल रॉकेट मैन यानी शुमाली कोरिया के सदर से मुजाकरात की कोशिशों पर अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं. अपनी तवानाई बचाइए रेक्स, हम वही करेंगे जो करना ज़रूरी है. और फिर कहा कि लिटिल रॉकेट मैन के साथ 25 साल में अच्छा रवैया कभी काम नहीं आया तो अब कैसे आएगा. क्लिंटन, बुश और ओबामा नाकाम रहे, मैं नहीं हूंगा. तो अमरीकी सदर का इशारा किस जानिब है और शुमाली कोरिया के मामले में कामयाबी का मतलब क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे हमारी आज की मेहमान वाशिंगटन के तहकीकी इदारे काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस में सिक्योरिटी उमूर की माहिर पैट्रिशा किम से. पैट्रिशा, वेलकम टू व्यू 360. Despite the recent very harsh rhetoric between North Korea and the US, what we have been hearing from American leadership is that military is an option, but it's the last option. When the president says that his diplomat is wasting his time, what does he mean? What is he trying to suggest here? Right.
You know, I think it's very difficult to tell what President Trump exactly is trying to accomplish. When Secretary Tillerson first announced that there were direct lines of communication open with North Korea, there was a collective sigh of relief among North Korea observers that at least the United States is in contact with North Korea. But having said that, President Trump, you know, quickly diffused or quashed those sighs of relief by saying that it's a waste of time to talk to the North Koreans. I think, you know, my guess is that what he was trying to do was to convey that he's being tough on the North Koreans. But I think his move was counterproductive in the sense that it signaled to the world that the Trump administration is not all on the same page on mm-hmm. how to approach this pressing security issue, mm-hmm. and also by showing the world that the United States, or giving the impression that the United States is the first one to close the diplomatic door to diplomatic mm-hmm. negotiations. All right. So Patricia कहती हैं कि सदर ट्रंप की इस ट्वीट से वो क्या हासिल करना चाहते थे ये तो बहुत वाज़े नहीं है. हो सकता है उनकी कोशिश ये हो कि वो इस मामले पे बहुत टफ नजर आए, लेकिन उनका ये कहना है कि इससे सूरत हाल बेहतरी की तरफ नहीं जाएगी, क्योंकि ये कन्फ्यूजन पैदा होगी कि एक तो सदर ट्रंप ने अपने ही जो डिप्लोमेटिक टीम है उसके इकदाम के खिलाफ जाके बात की है, और दूसरी ये भी कि इस तरह शायद ये तासर भी मिले कि अमेरिका सिफारतकारी का दरवाजा बंद करने वाला पहला मुल्क साबित होगा इस मामले पर. सो व्हेन ही सेज दैट द प्रीवियस थ्री प्रेसिडेंट्स हैव फेल्ड बट ही वोंट, व्हाट डज अ सक्सेसफुल स्ट्रेटजी लुक लाइक इन टर्म्स ऑफ नॉर्थ कोरिया, व्हाट डज ही हैव टू डू? वेल, यू नो, आई थिंक अल्टीमेट सक्सेस वुड बी द डीन्यूक्लियराइजेशन ऑफ नॉर्थ कोरिया, एंड आई थिंक द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स गेटिंग टुवर्ड्स दैट सक्सेस इज गोइंग टू रिक्वायर प्रेसिडेंट ट्रंप टू रैली द पावर्स ऑफ द रीजन, China, South Korea, Russia, Japan, to stand on a united front and to send a message to Pyongyang that they don't accept its nuclear status. Mm-hmm. I think one place that would require diplomacy, which he has said is a waste of time. Exactly. So I think it's going to require diplomacy with China, especially. Mm-hmm. You know, as you know, China has been reluctant to squeeze North Korea because of its fears of destabilizing the Kim regime. Mm-hmm. So what I think President Trump will need to work on, especially with his next visit to Asia in November, is assuring the Chinese that it's okay to work with the United States to squeeze North Korea, that if the regime were to collapse, you know, there wouldn't be a harm to China's fundamental interests. These are the types mm-hmm. of issues that President Trump will need to address. Mm-hmm. So, agarche President Trump sifaratkari ko waqt ka zaya qarar de chuke hain, lekin Patricia kehti hain ki zaruri yahi hua ki North Korea ke mamle par, khas taur pe uske johari azaim ko rokne ke liye, jo khitte ke deegar mumalik hain aur jo is mamle mein stakeholders hain, jaise China ho gaya, South Korea, uske alawa Russia, unke sath is mamle pe diplomacy ko aage badhaya jaye, khas taur pe Cheen ko ye yaqeen dahani karai jaye ki agar Shimali Korea ki hukumat girti hai to उससे चीन के जो मफादात हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचेगा, और सदर ट्रंप नवंबर वाले हैं चीन का, तो फिर देखना ये होगा कि उसमें क्या मजीद पेशरफ्त इस मामले पे सामने आती है. सो फॉर दोज कंट्रीज हु डू नॉट बॉर्डर साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, एंड दोज हु आर नॉट बीइंग डायरेक्टली थ्रेटन्ड बाय नॉर्थ कोरिया, कंट्रीज लाइक पाकिस्तान, व्हाई शुड दिस होल क्राइसिस मैटर टू देम? Well, I think everyone around the world, every state around the world, has an interest in solving this crisis peacefully, because if war were to break out between the United States and North Korea, this could potentially draw in China, and this would pit two of the world's, you know, greatest powers against each other, mm-hmm. which would have devastating consequences for not only the Asian economy but the world economy as a whole. Mm-hmm. And, you know, this would, to say the least, distract China from engaging in the various economic initiatives that it started in South Asia. Mm-hmm. So I think everybody has an interest in seeing mm-hmm. this crisis solved peacefully. All right. So agarche Pakistan aur khitte ke bahut se aise mumalik hain jinko Shimali Korea ki janib se koi dhamki nahi di ja rahi, lekin Patricia ka kehna hai ki ye mamla unke liye bhi isliye bahut ahmiyat rakhta hai kyunki kisi kisam ki agar jang chhidti hai to usme America aur Cheen dono hi shamil honge, aur phir usse duniya bhar ki jo maishat hai wo mutasir hogi. Do global powers ek dusre ke aamne samne khadi ho jayengi maidan-e-jang mein, aur Cheen, jaisa ki hum jante hain ki us janubi Asia mein uske jo development ke project jari hain, CPEC hai Pakistan ke sath aur duniya ke mukhtalif mumalik ke sath, माशी एतबार से जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वो भी खतरे में पड़ जाएंगे, जिसकी वजह से फिर वर्ल्ड इकॉनमी भी मुतासर होगी और बहुत से मुख्तलिफ मुल्क इसके असरात देखेंगे. पेट्रिशा, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड इनसाइट, इट्स अ रियली इंपॉर्टेंट टॉपिक, एंड वी विल कीप इनवाइटिंग यू टू आवर शो फॉर मोर इनसाइट. थैंक यू. और
ہمارا وقت ہوا ہے ہمارے ہفتہ وار سیگمنٹ میڈ ان پاکستان کا جس میں ہم آپ کی ملاقات ایک ایسی خاتون سے کروا رہے ہیں جس نے کم عمری میں زندگی کی تلخیوں کا سامنا کیا لیکن آج دوسروں کی زندگی آسان بنا رہی ہیں۔ فتح خاتون صرف 7 برس کی تھیں جب وہ بنی ہو کر لاہور آئیں لیکن آج وہ تعلیم، علاج اور مالی مدد دے کر اپنے علاقے کے مستحق افراد کے لیے امید کی کرن بن چکی ہیں۔ آئیے ان سے ملتے ہیں۔ اچھا اچھا پڑھنا ہے، اچھے اچھے بچے بننا ہے، شور نہیں مچانا، سب سے پیار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ میرا نام فتح خاتون ہے، میں لاوا گاؤں کے رہنے والی ہوں۔ میری 7 سال کی عمر سی جس وقت میں بنی ہو کے لاہور میں آ گئی۔ میری میاں نے تو شادی ماموں کے گھر کی ہوئی تھی، پھر جیسے میں جوان ہو گئی میرے میاں بھی آ گئے، پھر اللہ نے مجھے 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا بھی دیا۔ 21 سال قبل ہوئے ایکسیڈنٹ کے بعد ٹھیک ہو جاتی اگر تھوڑا آرام کر لیتی، لیکن بچوں کو پالنے کی فکر نے دن رات سلائی مشین پر بٹھایا اور فتح خاتون معذور ہو گئیں۔ جو میری رکوع کی حالت میں چلنا، میری معذوری، یہ میری مزدوری اور مجبوری نہیں بنی، بلکہ یہ میرے حوصلے اتنے بلند کر گئی، اتنے بلند کر گئی کہ آج میں اپنے علاقے کے لوگوں کے کام آتی ہوں۔ لوگوں سے جو زکات اپنے لیے اکٹھا کرتی ہیں وہ دوسرے مستحق لوگوں میں بانٹ دیتی ہیں۔ مجھے گورنمنٹ کی طرف سے ٹیکس ایگزمپشن ملی ہوئی ہے، اگر 100 روپے انہیں ٹیکس گورنمنٹ کو دینا ہے، اس میں سے وہ 30 روپے جو ہے نا مجھے دے کر رسید لے لے گا، اس کا ٹیکس ادا ہو جائے گا۔ جو کچھ میرے پاس تھا میں نے خرچ کر دیا ہے، میں نے اپنے آپ کو صرف زکات والا بنا دیا ہے۔ مزدوروں میں قرآن پاک کی تعلیم عام کرنے سے شروع ہونے والا سلسلہ اب ایک اسکول تک پہنچ گیا ہے۔ خود بچپن میں تو کچھ بھی نہیں پڑھی تھی، اللہ تعالیٰ نے اتنی مدد کی کہ آج میرے پاس جو ٹیچر ہے وہ ایف اے بی اے ٹیچر ہے، یا 2 کم 100 بچہ ہے، اور دوپہر کو ہم کھانا دے رہے ہیں، یونیفارم ہے، فری ہے۔ غریب مریضوں کے لیے فری ڈسپنسری بھی بنا رکھی ہے۔ کوپڑیاں دوائی والیاں، وہ مجھے جو 1 مہینے یا 2 مہینے کی ایکسپائری ہوتی ہے، 3 مہینے کی ایکسپائری ہوتی ہے، تو اس لیے وہ لوگ مجھے دے دیتے ہیں، میں پھر وہ مختلف علاقوں میں، غریب علاقوں میں، جڑے لوگ شہر نہیں جا سکتے یا کچھ انہوں نے کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا، وسائل نہیں ہوتے، خرید نہیں سکتے، انہوں واسطے میں کیمپ لگا دینی، وہ دوائی پھر 1-2 دن ہی چلی جاتی۔ ابھی تک تو فتح خاتون خود کو ملنے والی زکات اور چند مخیر حضرات کی امداد سے ہی یہ سلسلہ چلا رہی ہیں۔ میں دلوں میں زندہ رہنا چاہتی ہوں، میری ایک عاجزانہ اپیل ہے اپنے تمام بچوں کے، میرے ارد گرد کے بہت غریب لوگ ہیں، میں ان کی وہ چیز دیکھ نہیں سکتی، اور اس میرے باغبان کو بڑھنے پھولنے کے لیے میرے ساتھ دو۔ سارا، بہت ہی انسپائرنگ سٹوری فتح خاتون کی، اور آج خاص طور پہ آج کے دن میں جو بہت ایک مشکل دن گزرا یہاں امریکہ میں لوگوں کے لیے، بالکل انسپریشن کی بہت ضرورت ہے آج جہاں پہ، اور جیسے جیسے لوگ اٹھ رہے ہیں یہاں پہ، کیونکہ یہاں پہ تو ابھی صبح کا وقت ہے، تو لوگوں کو یہ خبر مل رہی ہے امریکہ کے مختلف حصوں میں کہ لاس ویگس میں کیا ہوا، 50 افراد کم از کم ہلاک ہو گئے اور 200 سے زائد زخمی ہوئے آج کی ماس شوٹنگ میں۔ اب ایک تو سوال ظاہر ہے یہی ہے، پولیس ریسرچ کر رہی ہے کہ موٹیو کیا ہے، لیکن جو لیڈرشپ ہے، ٹاپ لیڈرشپ، صدر ٹرمپ نے ٹویٹ کی، وائس پریزیڈنٹ مائک پینس نے، ایوانکا ٹرمپ نے، صدر باراک اوباما نے، سب ہی لوگوں کی ہمت بندھا رہے ہیں۔ لیکن ثاقب، یقیناً اب اس کے بعد ایک جو چیز ہم پھر سے دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ گن رائٹس کے بارے میں یہاں پہ ڈبیٹ پھر سے گرم ہو جائے گی، پھر سے شروع ہوگی، کیونکہ اسلحہ کون کیسے خرید سکتا ہے یہ یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ لیکن آج کا دن امید ہے کہ آہستہ آہستہ بہتر ہوتا جائے گا، وہ جوابات جن کا لوگوں کو انتظار ہے وہ انہیں مل سکیں گے۔ یہ تھا آج کا ویو 360، آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر، ایڈریس ہے facebook.com/voaurdu، اور آپ ٹویٹر کے ذریعے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ سارا زمان اور ثاقب الاسلام کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔